निशा मैम इज प्रेजेंटली मेंटर एंड कोच साइबर सेफ्टी एंड वेलनेस एंड प्रिंसिपल कंसल्टेंट साइबर पीस. शी इज अ डायनेमिक एंड विजनरी एजुकेशनिस्ट विद ओवर 20 इयर्स ऑफ रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस इन द एजुकेशन स्पेस. शी हैज मैनेज इंटेल एडुटेक प्रोग्राम इंटेल टीच टू द फ्यूचर फॉर ओवर 12 इयर्स कोलैबोरेटिंग विद स्कूल्स एंड कॉलेजेस ऑफ एजुकेशन फॉर इंटीग्रेशन ऑफ टेक्नोलॉजी इन क्लासरूम्स टू इम्प्रूव टीचिंग एंड लर्निंग. She has also been associated by Facebook managing the cyber safety programs for schools. Nisha ma'am is presently working with Cyber Peace Foundation as the principal consultant for their cyber security programs and is also in the curriculum development group of CIT and CERT for their cyber safety initiatives. She has conducted over 75 cyber safety workshops for educators, learners, financial institutions, corporates, and general public. So I welcome you, ma'am, for this session, and I hope this session will be very fruitful for all our participants. These participants are from the 10 states, and these states are Bihar, Chhattisgarh, Goa, Gujarat, Jharkhand, Madhya Pradesh, Maharashtra, Odisha, West Bengal, UT of Dadar Nagar Haveli, Daman and Diu. Yes, ma'am. So now the session is over to you. Thank you. Thank you so much, Dr. Gulshan, and thank you for the warm welcome and the kind profile that you read. And it's an honor to be here with you all. And because I am also an educationist of past 25 years, and just sharing a brief with you that I started as an English teacher. And did my B.Ed in English and Special English after Masters in English, and after that I developed very likeness for technology, and started supporting initiatives of ICT in classroom. And if you have heard of the Intel Teach to the Future program, which started in 2000 and ended in 2012, yes, I was managing it countrywide, and we trained millions and millions of teachers on how to use technology. But along the way, when we were encouraging children and teachers to use technology, so internet also came in. And then we found, and I was very concerned, friends, that we are pushing technology, but are we pushing the responsible and safe use of technology? So that concerned me so much that I sidestepped from my ICT in education, which I'm still very fond of, and entered into the field of cybersecurity. And till today, and then, associated with various organizations to spread the message of cyber peace and the cyber safety. And I'm very proud to say that I have been associated with the CIT and CRT since the year 2000, when the first ICT lab was set up by Intel under my team. I would have trained thousands of educators, learners, and people across all the segments. And every time I feel that the need is so much, the need is more and more. First of all, there's a huge population in our country. And so we have to reach out to them. And secondly, the issues keep on changing, new issues come in. You would have heard of ChatGPT, AI. So you would have also heard of deepfake videos. So every 15, 20 days, there is a new issue which is coming in with the advancement of technology. And I thank CIT and CRT for taking huge initiatives in reaching out to people, even in the, very, very far places in the country. So for me, it's actually a great honor to be associated with the CIT and also to be connected with all of you. And I want to make my session as valuable as possible. Okay, time is very important, and we are already starting a little late, and I have some restrictions of making it interactive, but I may be asking you a few questions in between, a yes or no questions, or serial numbers 1, 2, 3. So kindly respond to those. And then, we get to understand your issues and how you deal with the technology so much better. So friends, let me start the session today.
and be as interactive as possible, be as attentive as possible. Because if this may be the you know, first session after lunch, and it is a very lazy time of the day. But what I'm going to share with you, you know, would probably help. Will definitely help you, and would also probably help, you know, somebody else who's, you know, who's getting into trouble. So because having, you know, is the worst thing to happen, financial fraud, cyber crimes, etc. It destroys the lives also, besides reputation and money and other things. So keep your phone handy. Also, because don't look at the phone, don't look at the WhatsApp chats, but keep your phone handy, because I will be sharing with you some privacy settings of how you can apply on WhatsApp and also on Facebook and also on Google. So I want you to take away as much as possible from this session. So you have made me the host. I can share the screen, Dr. Gulshan. Yes. So I'm sharing my screen. So is my screen visible, friends? Yes, ma'am, it is visible. Okay. So, Miss Monica, you know, because if I'm asking questions, sometimes I cannot hear the chat. I cannot see the chat. So if there are any answers people are giving, so can you just help me out over there? Sure, ma'am. Sure, I will. Okay. So just give me a second and I'm going to start my session. So the name of my session is Safety and Wellness in Cyberspace. Safety is important everywhere. Safety is important in the you know, non-cyber, that is a physical space. But safety is much more important than the cyberspace. In our physical space, we don't talk so much of safety, because jab hum bade hote hain, to hamare parents humko batate hain ki aapko safe kaise rehna hai, aapko andheri galiyon mein nahi jana hai. You should not go in the park alone. But nobody talks of the safety in the cyberspace, you know, how you should be careful, because a lot of parents today are the first generation internet users. So they are digital migrants. Aur aajkal ke bachche hain digital natives. Wo ek technology world mein hi born hue hain. So parents sochte hain ki hamare bachche to, okay, they are tech savvy. So ye log khud apne aap se kar le. That is not the case. यहाँ पर बहुत जरूरी है कि हम पहले तो खुद को सेफ रखेंगे. जैसे आप एयरक्राफ्ट में जाते हैं, वो कहते हैं ना आपको कि पहले आप अपना मास्क पहने, फिर आप दूसरों की हेल्प करिए. सो इन दिस केस ऑल्सो फर्स्ट यू हैव टू मेक योर सेल्फ सेफ, एंड वेन यू अंडरस्टैंड द न्यूएंसेस ऑफ सेफ्टी एंड वेलनेस इन द साइबर स्पेस, देन यू कैन हेल्प आउट द अदर्स. और आप तो बहुत फॉर्चुनेट लोग हैं, वेयर यू कैन रीच आउट टू यू नो हंड्रेड्स ऑफ चिल्ड्रन, हंड्रेड्स ऑफ लर्नर्स, एंड यू कैन चेंज देयर लाइफ. सो मूविंग ऑन, आई थिंक एवरीबडी विल अग्री विद मी. We live in an interconnected world. Interconnected world मतलब हम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, है, और हम एक दूसरे के, जैसे मेरी लाइफ में क्या हो रहा है मैं किसी और को बता सकती हूँ. मुझे कुछ सीखने को चाहिए तो मैं यूएस में, ऑस्ट्रेलिया में किसी के साथ कनेक्ट कर सकती हूँ. मुझे कोई कैलकुलेशन ऐप चाहिए या कोई टीचिंग ऐप चाहिए तो मैं मैं फोन अपना साइलेंट कर नहीं सकती, क्योंकि मेरा जो फोन है वो मेरे मैकबुक पे आ जाता है. सो दैट्स व्हाई आई कैन नॉट कीप माय फोन ऑन साइलेंट. और अब तो विद दिस कॉल मेरा तो स्क्रीन भाग गया है, सो आई हैव टू गेट माय स्क्रीन बैक एंड रिज्यूम शेयर. ओके. So we live in an interconnected world, जहां पर एक दूसरे कोई क्या कर रहा है अगर हम एक दूसरे को बताना चाहते हैं तो हम बता सकते हैं, ठीक है. So the world, इसे कहते हैं कि world has become a global village. जैसे एक village में सबको पता है, एक family में, एक घर में क्या क्या हो रहा है, तो उसी तरह online अभी हम एक दूसरे को across the world भी पता कर सकते हैं कि क्या हो रहा है, ठीक है.
और द नेक्स्ट इज ये भी अग्री करेंगे द वर्ल्ड इज एट अ फिंगर टिप्स, या फिर दुनिया हमारी मुट्ठी में है। तो कहते हैं दुनिया हमारी मुट्ठी में है, दुनिया हमारी फिंगर टिप्स में है, दुनिया क्योंकि हम विद द यूज ऑफ माउस एंड विद द यूज एंड स्क्रोलिंग ऑन द फोन वी कैन रीच एनी वेयर, वी कैन डू एनी थिंग वी वॉन्ट। सो एट द क्लिक ऑफ द माउस वी कैन गो टू द सुपर मार्केट, हम लोग शॉपिंग कर सकते हैं, हम लोग अमेजन से शॉपिंग करते हैं, फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं, हमारी ग्रोसरी आजकल तो ग्रोसरी शॉपिंग भी ऑनलाइन है, सब्जी भी ऑनलाइन, सब कुछ ऑनलाइन हो गया है। तो घर बैठे बैठे हम लोग अपनी सारी नीड्स फुलफिल कर सकते हैं। द सेकेंड इज ट्रैवल, अब हम घर बैठे अपनी टिकट्स बुक कर सकते हैं, दैट इज वन, दैट इज डेफिनेटली गुड। बट बेटर देन दैट इज कि आजकल अगर हमें अपने स्टूडेंट्स को अमेजन रेन फॉरेस्ट के वेजिटेशन के बारे में बता रहे हैं, तो अमेजन रेन फॉरेस्ट के बारे में बताना है तो हम उनको एक वर्चुअल टूर थ्रू रेन फॉरेस्ट करवा सकते हैं, एंड द चिल्ड्रन कैन यू नो एक्सपीरियंस दैट विद ऑल द 3D न्यूएंसेस। और जैसे फॉर एग्जाम्पल सम मॉन्यूमेंट्स लाइक स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी वगैरह, उनका हम वर्चुअल टूर भी कर सकते हैं। सो द नेक्स्ट इज बैंकिंग, ये यस ऑनलाइन बहुत आसान है, कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आई विल टॉक अ लॉट अबाउट ऑनलाइन बैंकिंग बिकॉज दे हैव बीन लॉट ऑफ फ्रॉड्स। फ्रेंड्स आई वुड से दैट ऑनलाइन बैंकिंग इज वेरी वेरी इजी एंड वेरी कन्वीनियंट, बट मी बीइंग अ साइबर सेफ्टी एक्सपर्ट आई ट्राई टू गो टू द बैंक ओनली इफ आई कांट आई डू ऑनलाइन ट्रांजेक्शंस। सो जितना आप जा सकते हैं जाइए, थोड़ा सा यू नो वो भी रहेगी, आपकी एक्सरसाइज भी होगी। सोशलाइजिंग कितने चैट प्लेटफॉर्म्स हैं, हम यू नो वी हैव सो मेनी फ्रेंड्स ऑनलाइन, ऑन एन एवरेज ऑन फेसबुक वन पर्सन हैज अबाउट 400 to 500 फ्रेंड्स, उसमें से 50% फ्रेंड्स वो होंगे जो हम कभी किसी से मिले भी नहीं है, जिनसे हम थ्रू somebody कनेक्ट करते हैं। सो सोशलाइजिंग भी ऑनलाइन है, एंटरटेनमेंट है, हम लोग वीडियोस देखते हैं, मूवीज देखते हैं, सॉन्ग्स डाउनलोड करते हैं, वी रीड बुक्स, ओके, एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज एजुकेशन एंड नॉलेज, सॉरी एजुकेशन एंड नॉलेज इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। फ्रेंड्स आई एम एबल टू गेट अक्रॉस टू यू, हाउ एम आई एबल टू गेट अक्रॉस टू यू, because of this technology, because this technology is allowing me to do it, so I can get across to you. So ye and then everybody saw ki COVID ke time par during the COVID you know education did not stop, education chalti rahi, bachchon ka 0 year nahi hua, wo kyun nahi hua, sabse pehle uske liye credit aap teachers ko jata hai. Because the teachers like you who had probably never touched technology before, you actually in a few days time jitna seekh sakte the seekhe, aur kyun seekhe, because we did not want our students to suffer, we wanted the education to go on, and this is credit to definitely technology, but I would give the total credit to you know dedicated teachers like you in a country. So these are the few online activities that we do. Iske alawa bhi kafi hain, but I have taken the moti-moti activities just to kind of convey my point. Ab kehte hain data never sleeps. Okay, data never sleeps because hamare world mein there are different timing systems. Kahin subah, kahin raat, kahin dupair, kahin shaam. To ek baar main thode se important apps ke baare mein aapko batau. So Google jo hai, jahan par mera cursor hai, Google mein every minute 5.7 million searches hoti hai. Every minute. Okay, coming to another interesting one for you. Is Amazon pay $283,000 का लोग स्पेंड करते हैं एवरी मिनट, ओके, नेटफ्लिक्स में 450,000 आवर्स का डेटा डाउनलोड होता है एक मिनट में, और यूट्यूब में YouTube, Facebook Live और यूजर्स शेयर लाइक ये भी देख रहे हैं, Facebook यूजर शेयर is 240,000 photos are posted every minute.
So data never sleeps. It goes on and on and on. And Instagram में 65,000 photos एक मिनट में जाती हैं. तो कितना डेटा जनरेट हो रहा है, कितना डेटा हम लोग शेयर करते हैं. हम उस वक्त रियलाइज नहीं करते कि हम लोग कितना डेटा शेयर कर रहे हैं. उस डेटा से हमें फायदा तो होता है पर नुकसान भी बहुत हो सकता है. तो उसके बारे में आगे बात करेंगे. So ये एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए. See, there is no doubt, internet brings tremendous possibilities. Possibilities मतलब अभी हम जैसे मैंने बोला कि shopping है, education है, travel है, ये सारी possibilities और opportunities भी हैं. Okay, ये internet हमें देता है, पर इससे हमारी responsibility भी increase हो गई है कि नहीं? और पर कहीं ना कहीं हम थोड़े अपने responsibility में slip हो जाते हैं. ओके, तो हमें इंटरनेट पे उतना ही रिस्पॉन्सिबल होना है जितना हम अपने रियल वर्ल्ड में हैं. इन इन आवर सोसाइटी, इन आवर कंट्री, ऑल ऑफ अस वांट टू बी गुड सिटीजंस ऑफ द कंट्री. नाउ इंटरनेट की कोई बाउंड्री नहीं है, तो इंटरनेट ग्लोबल है. तो उसी तरीके से वी हैव टू ऑल्सो ट्राई टू बी गुड, स्मार्ट, सेफ, रिस्पॉन्सिबल, मॉडल ग्लोबल सिटीजंस, दैट इज नेटिजंस ऑफ द वर्ल्ड. आजकल क्या, आजकल हम सबको क्या बोला जाता है, वी आर द नेटिजंस ऑफ द वर्ल्ड. सिटीजन से ये हो गया है. तो अभी हम ये सब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं. अब इसको सोचिए, अब ये हमारे हमारे ही टाइम में पिछले 10 साल में इतना चेंज आया है टेक्नोलॉजी. टेक्नोलॉजी हैज ग्रोन बाय लीप्स एंड बाउंड. सो आर वी रेडी टू सीज दिस अपॉर्चुनिटीज, टू यूज दिस अपॉर्चुनिटीज एंड ऑल्सो फेस चैलेंजेस इन दिस न्यू वर्ल्ड? मेरे को येस और नो आप बता दीजिए चैट बॉक्स में, इफ यू कैन, देन आई अंडरस्टैंड योर माइंड एंड इट विल हेल्प मी टू प्रोसीड अहेड. सो आर वी रेडी? ये जो नया डायमेंशन हमारी लाइफ में टेक्नोलॉजी लेकर आई है, देखिए 12-15 साल पहले तो इंटरनेट इतना प्रेवलेंट नहीं था. ये सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स 12-15 साल तक कुछ भी नहीं था. ऑल ऑफ अ सडन हमारी लाइफ में बहुत चेंज आया है. सो आर वी रेडी टू फेस द चैलेंजेस इन दिस न्यू वर्ल्ड? सो दिस इज माई क्वेश्चन टू यू एंड आई लुक फॉरवर्ड टू, आई हैव स्टार्टेड टू गेट रिप्लाइज. ओके, yes, partially, not completely. Yes, I'm waiting for more replies, please. It needs proper knowledge. We are not ready. Okay. ये जरा attendance attendance post करनी अभी बंद कर दीजिए in between the session. It distracts me, please. आप तो teachers हैं, आप समझ सकते हैं कि स्टूडेंट्स अगर अटेंटिव नहीं होते तो मजा नहीं आता पढ़ाने में. सो काफी लोग बोल रहे हैं यस वी आर, यस वी आर, एंड सम आर सेइंग नो, एंड अ लॉट ऑफ देम, अ लॉट ऑफ यू आर आल्सो सेइंग पार्शियली. देयर वाज अ वेरी गुड आंसर, इट सेज इट नीड्स प्रॉपर नॉलेज. सो ये सारा चेंज जो हमारी लाइफ में आया है, हम लोग इसके लिए पार्शियली रेडी हैं. हम लोग फुली रेडी इसके लिए नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम रेडी नहीं है तो हम उसको लॉक और ब्लॉक कर दें. हम बोले कि हमको तो ये नए टेक्नोलॉजी, डिजिटल इंफॉर्मेशन वर्ल्ड में जाना ही नहीं है. इंस्टेड हम लोग को सोचना चाहिए हम अपने को और अपने स्टूडेंट्स को, अपनी फैमिली को, अपनी कम्युनिटी को कैसे इस नए वर्ल्ड ऑर्डर में सक्सीड होने के लिए हेल्प कर सकते हैं. हम अगर जो एनालॉजी हम लोग अपनी डे टू डे लाइफ में अप्लाई करते हैं, अगर वो ही हम ऑनलाइन लाइफ में अप्लाई करें तो कोई नई चीज तो हम सीख नहीं रहे हैं. जैसे मैंने बोला कि ऑल ऑफ अस वॉन्ट टू बी एंड वी ट्राई टू बी गुड एंड रिस्पॉन्सिबल सिटीजंस ऑफ अ नेशन ऑफ इंडिया. सिमिलरली वही चीजें हमें करनी है टू बी सेफ एंड रिस्पॉन्सिबल सिटीजंस ऑफ द वर्ल्ड. हमें कुछ बहुत डिफरेंट नहीं करना है. अब इसके बारे में हम आगे देखते हैं. ये फिर से एक क्वेश्चन है, इसमें आप नंबर डालेंगे. द क्वेश्चन इज हैव यू और एनी ऑफ योर फ्रेंड और फैमिली received links on the email or text? कौन से links? Number one, first is promising reward, free gift, holiday. आप किसी को ऐसा कोई link आया है या आप किसी को जानते हो जिसका ऐसे कोई link आया है? Second, urgent messages asking you to pay electricity or cable bill. अगर वो नहीं पे करा, the connection will be discontinued. वो एक urgent सा message आता है कि if you don't pay up your bill and
वो क्या कहते हैं कि वो इस लिंक पे करो, वो ये उसमें ये नहीं होता यू हैव टू गो टू द इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड ऑफिस, यू हैव टू पे ऑन द लिंक एंड देन अदरवाइज इट विल बी डिस्कनेक्टेड बाय इवनिंग. या फिर कहीं से कोई अर्जेंट मैसेज आया हो, यू हैव टू कंप्लीट केवाईसी ऑफ द पर्टिकुलर बैंक और पेटीएम, एल्स योर अकाउंट विल बी क्लोज्ड बाय इवनिंग. और केवाईसी का मतलब है वो आपकी सारी आधार कार्ड और डेट ऑफ बर्थ और सारी इंफॉर्मेशन लेंगे. एक और सर्विस मैसेज आता है कि अगर आपने इस मैसेज पे क्लिक, इस मैसेज में ओके पे क्लिक नहीं करा तो आपका फोन शट डाउन हो जाएगा. और सबसे लेटेस्ट मैसेज है जो इनफैक्ट इसी हफ्ते ही मेरी फ्रेंड को आया था, उसके बाद भी काफी लोगों को आया है. द होम ओनर्स बीइंग आस्क्ड कि इफ यू आर अ होम ओनर अटेंशन है एंड यू यू क्लिक, गवर्नमेंट इज कमिंग विद न्यू पॉलिसीज फॉर होम ओनर्स एंड यू क्लिक ऑन द ओके बटन. ओके, मेरी फ्रेंड ने इस ओके बटन पे क्लिक कर दिया और उसका फोन हैक हो गया. अभी सिर्फ मुझे चैट में डालिए कि आपके पास इस तरह के कितने मैसेजेस आए हैं या आपके जानने वालों के. आई कैन सी लॉट ऑफ रिस्पॉन्सेस. पिछले क्वेश्चन के बहुत अच्छे रिस्पॉन्सेस आए हैं कि यस बट वी नीड गाइडेंस. सो इस क्वेश्चन के भी अच्छे रिस्पॉन्सेज आए हैं. वन टू, किसी ने बोला है 1, 2, 3 and 4. This means that you know कहीं ना कहीं किसी को 1, 3, 4, 1, 2. So ये messages, इसका मतलब तो ये है कि ये messages बहुत बहुत common है. और अब आपको कोई free reward या gift या कोई क्यों देगा आज के जमाने में जब आपको जानता नहीं है. तो ये सब हमें सोचना है और ये मेरा presentation आपको inform करेगा. ये एक example देखिए. Okay, this is an email to a student कि important your password will expire in one day. Dear network user, this email is meant to inform you that my university network password will expire in 24 hours. Please follow the link to update your password. अभी अगर वो my university वाले link पे, blue link पे click करता है या करती है, तो उसमें they will have a form. उस form में वो पूरा data मांगेंगे उससे, including the password and everything. And what will happen? Their account in that university will get hacked. और दूसरा है कि ये तो काफी लोगों को आया होगा, ये बड़ा कॉमन था कि टाटा इज सेलिब्रेटिंग 150 इयर्स अपनी एनिवर्सरी. तो उनको क्या था कि उन्होंने ना व्हाट्सएप मैसेजेस थे, मेरे पास भी ये मैसेज आया था. एंड इफ यू क्लिक ऑन सर्टेन लिंक्स और वो इट टेक्स यू टू 5-6 डिफरेंट एंड आंसर सम, दे वर वेरी स्टूपिड क्वेश्चंस, आंसर सम वेरी सिंपल क्वेश्चंस, यू गेट टू विन अ टाटा नेक्सॉन. एंड ये वाला इनफैक्ट मेरे को काफी लोगों ने भेजा था कि ये हमारे पास आया हुआ है. और देखो, एक लालच होता है, टेम्पटेशन होता है कि आई विल गेट टाटा नेक्सॉन. बट व्हाई वुड टाटा गिव पीपल कार्स आफ्टर कार्स? इट विल गो बैंकरप्ट. और ऐसे बैठे बैठे घर में कार जीतने लगे तो फिर तो लोग काम करना बंद कर देंगे और यही काम करेंगे. सो उसमें अपनी इंफॉर्मेशन देनी थी काफी. And once you have given your information, personal information, उसके बाद last page तो आते ही नहीं था कि आपने कार, कि आपको कार मिलने वाली है या कुछ है या आपके घर कार पहुंचा दी जाएगी. बस आपकी सारी information उन्होंने ले ली. तो ये टाटा की तरफ से नहीं है, ये एक fake message है जो hackers are actually sharing to get information from you. Friends, I want to tell you why they do it. Because information is power. Information is the new oil. Information is the new gold. Information is money. वो जब आपसे information लेते हैं तो ये आपका personal data market में उसको sell किया जाता है to unscrupulous people. जैसे कहते हैं ना कि dark web में सबका ये सब इस type का data है. Dark web में अगर कोई किसी का data निकालना चाहे तो मतलब काफी data मिल सकता है. तो और वो डेटा किस लिए चाहिए? वो डेटा कलेक्ट करने इससे कलेक्ट करते हैं, या तो वो डेटा मार्केटिंग के लिए यूज करते हैं और उससे आपको यू नो लोगों के टेस्ट वगैरह का पता चल जाता है और पर्सनल डिटेल्स हो जाती है और डायरेक्ट मार्केटिंग हो सकती है, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग जिसे कहते हैं. और या फिर वो सारा डेटा यूज करके आपका एक प्रोफाइल बन जाता है और उससे आपके अकाउंट्स बैंक वगैरह में हैकिंग होती है. So that's why I say information is power. Never share your information.
विद एनीबडी. ये मत सोचना कि मैं तो इन्फॉर्मेशन, मैंने तो अपना घर का एड्रेस डेट ऑफ बर्थ ही तो दे दिया. नहीं, ये बहुत, ये सब मिला के आपका प्रोफाइल बनेगा और कल को या तो सोशल मीडिया हैक हो जाएगा या बैंक हैक हो जाएगा या पेटीएम में से पैसे चले जाएंगे, कुछ ना कुछ हो जाएगा. ओके, सो इंटरकनेक्टेड वर्ल्ड हैज मेड अ लाइफ पब्लिक. ओके, हम तो दुनिया की स्क्रूटनी में है. जैसे मेरा सोशल मीडिया अकाउंट है तो मेरे सोशल मीडिया अकाउंट में कोई भी देख सकता है कि मेरे कितने फ्रेंड्स हैं, मैं कहाँ जाती हूँ, मैं क्या करती हूँ, मैंने क्या पोस्ट करा, ये सब क्योंकि पब्लिक हम ही करते हैं. सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स की कोई गलती नहीं होती, हम ही पब्लिक करते हैं. हम एक्सेसिबल हैं. अगर एक्सेसिबल है मतलब अगर कोई हैकर हमें कनेक्ट करना चाहते हो तो हमारा फोन नंबर भी सबको मालूम है, हमारा ईमेल आईडी भी सबको मालूम है. तो हमारी लाइफ्स बहुत कॉम्प्लिकेट हो गई हैं और बहुत अनसेफ हो गई हैं. एंड वी आर ओपन टू एनी काइंड ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन एंड वी आर वल्नरेबल टू फाइनेंशियल फ्रॉड्स. अब मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछना चाहूंगी. आपके आसपास, होपफुली आपके साथ नहीं, आपके आसपास कितने लोगों के पैसे फाइनेंशियल फ्रॉड से गए हैं? इसका अगर आप थोड़ा डाल देंगे 1, 5, 4 जितने भी हैं. फ्रेंड्स, लास्ट क्वेश्चन के बड़े अच्छे रिप्लाईज आए थे एंड थैंक यू एंड कंटिन्यू टू इंटरैक्ट विद मी. 6%, 1, 3, 1. तो मतलब मैं यही देख रही हूँ कि चाहे आप इंडिया में किसी भी कोने में हैं, लेकिन सबके साथ ये सेम प्रॉब्लम हो रही है. या तो उनके साथ फ्रॉड हुआ है या फिर उनके आसपास वालों के साथ फ्रॉड हुआ है. तो इससे हमें, इन सब चीजों से हमें बचना है. अब हम बात करेंगे हम कैसे बच सकते हैं. ओके, सो डेटा, जैसे डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने बोला, पर्सनल डेटा तो और भी इंपॉर्टेंट है और फाइनेंशियल डेटा तो उसमें सबसे ही इंपॉर्टेंट है. तो उसको कैसे कर सकते हैं? तो आपके जो फोन पे जियो लोकेशन होती है उसको ऑफ कर, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज जियो टैगिंग. अगर जियो लोकेशन ऑन है तो क्या होता है कि जहां जहां आप जा रहे हैं तो जो एप्स होते हैं वो आपकी सारी इंफॉर्मेशन लेते हैं कि आप अभी इधर गए, उधर गए, उधर गए. उससे क्या होता है कि आपका, आपकी कोई सीक्रेसी लाइफ में कुछ रहती नहीं है. लेट्स से कि कोई अगर आपके घर में, यू एंड योर वाइफ आर वर्किंग एंड द चिल्ड्रन, सॉरी, एंड द चिल्ड्रन आर गोइंग टू स्कूल. ओके, एंड देन एवरीबडी नोज दैट आपने सोशल मीडिया में भी डाला हुआ है अपने घर का एड्रेस वेड्रेस और आपकी जियो लोकेशन ऑन है. तो कोई भी दिन के टाइम घर में जाके ड्रॉप करना, मतलब चोरी वोरी कर सकता है. और हम क्यों लोगों को बताएं कि हम कहाँ जा रहे थे? तो ये अनसेफ भी है, लोग इसकी एडवांटेज ले सकते हैं. कंट्रोल ऐप परमिशंस. जब आजकल तो एप्स का जमाना है, जब हम ऐप डाउनलोड करते हैं हम इतने एक्साइटेड हो जाते हैं कि वो यस यस शुड, लेट्स से कि आप अपने स्टूडेंट्स को ज्योग्राफी का ऐप यूज कर रहे हैं या ज्योमेट्री का या किसी भी चीज का ऐप यूज कर रहे हैं, और या फिर आप किसी सर्विस प्रोवाइडर का ऐप यूज कर रहे हैं जो आपको फोन की सर्विस या इंटरनेट की सर्विस देता है. तो उसमें आता है परमिशंस. तो परमिशंस में आता है अलाउ so and so to use your gallery, to use your geolocation, to use your contacts. अब मुझे बताइए कि अगर वो एक जैसे मोबाइल सर्विस, मैं नाम नहीं लेना चाहती हूँ, आपको पता है मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर्स कौन से होते हैं, अगर वैसा है या फिर कोई ऐप है जो एक आपको, इट्स अ ज्योग्राफी ऐप फॉर योर स्टूडेंट्स, वाई शुड दैट ऐप हैव एक्सेस टू योर गैलरी, टू योर फोटोज? Why should you give that app access to your contacts? Or why should that app have access to your address? So, अगर आप उसको, आप देखिए terms and conditions. तो वो ये जब आप ये apps install करते हैं तो जहां जहां red या black asterisk होता है वो डेटा आपको फिल करना पड़ता है. और जिस जिस कॉलम में रेड या ब्लैक एस्ट्रिक नहीं रहता है वो फिल करने की जरूरत नहीं होती है. हम ना उसके टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ते हैं और हम ये भी नहीं देखते कि ये इंफॉर्मेशन हम दे रहे हैं इस, ये उनको चाहिए या नहीं चाहिए. और वैसे भी अगर चाहिए भी, आपको ये देखना है कि उस ऐप की मेरे गैलरी की क्या जरूरत है. Obviously, क्या वो एंड एवरी टाइम यू यूज दैट ऐप
they have access to all your private and intimate photos and chats and contacts and everything. Okay, so app permission ध्यान से दीजिए. The other is use strong passwords. ये तो हर session में बताया जाता है. And like I said कि आप अगर अपनी जो real life में safety बरतते हैं, अगर वो आप online life में भी करेंगे, तो कभी भी problem नहीं होगी. हम रियल लाइफ में हम घर छोड़ते हैं, हम एक लॉक लगाते हैं, दूसरा लॉक लगाते हैं, चेक करते हैं कि दरवाजा खोल के कि बंद हुआ कि नहीं हुआ, ओनली देन वी लीव द हाउस, डोंट वी. सिमिलरली द पासवर्ड्स आर द की टू योर अकाउंट, लाइक द यू नो द होम लॉक, घर का जो दरवाजे का ताला होता है, इज एन एक्सेस टू योर हाउस. सो पासवर्ड आर अ की टू योर अकाउंट. सो सिमिलरली स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यूज कर दीजिए. हम जरा सी को छोटी सी ताली लगा लेंगे और घर चले जाएंगे तो वो तो कोई भी खींच के या पिन से निकाल देगा. इसलिए हम अच्छे अच्छे यू नो बड़े ब्लॉक्स लगाते हैं और हम ग्रिल डोर्स रखते हैं. तो सिमिलर एनोलॉजी उसमें करिए. एंड सेट टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन. Yeah, I think most of the people have learned that, and even all the banks and financial organizations ask you for two-factor authentication. Two-factor है कि एक तो आपने उसको access करा password से, उसके बाद वो कहते हैं आपके पास OTP आएगा. तो आपके पास OTP आता है आपके फोन पे. Only when you give the OTP, then you have access to that platform or service or whatever, which I think is most of us must be doing because it's a requirement of the system. और ये जो है लॉग इन अलर्ट नोटिफिकेशन हमेशा ऑन कीजिए. क्योंकि क्या होता है कि लेट्स से कि आपका लैपटॉप है या आपका आईपैड या टैबलेट है, वो किसी के हाथ लग गया है और उसको वो इंटरनेट पे यू नो आपने उसमें पासवर्ड नहीं डाला तो वो आपके अकाउंट में जाके कुछ गड़बड़ कर रहा है. सो इमीडिएटली अगर उसकी लोकेशन चेंज हो जाती है आपके लैपटॉप की फ्रॉम द जनरल लोकेशन विच यू गिव, सो इट इमीडिएटली सेंड्स यू कि समबडी इज ट्राइंग टू एक्सेस दिस डिवाइस फ्रॉम सो एंड सो लोकेशन. तो आप अलर्ट हो जाते हैं और वो पूछते भी हैं. Google asks you, Facebook asks you, all these platforms ask. Instagram, everybody, all the platforms ask. You know, us wakar they ask, if it is you, fine. If it is not you, then click on the link. I think kaafi ye experience hoga. Avoid public Wi-Fi. कई बार क्या होता है कि हम लोग रेलवे स्टेशन पे एयरपोर्ट पे बैठे होते हैं या मॉल में गए होते हैं तो हम अपना वाईफाई तो हमारा होता ही है तो वो जो पब्लिक वाईफाई फ्री वाईफाई होता है उससे हम कनेक्ट कर लेते हैं. अरे बोर हो रहे हैं, स्टेशन पे बैठे हैं, गाड़ी अभी तक आई नहीं है तो चलो अभी अपना मोबाइल डेटा क्यों यूज करें, तो अभी हम पब्लिक वाईफाई यूज कर लेते हैं जिसमें पासवर्ड की भी जरूरत नहीं होती है. है? और लेकिन ये जो पब्लिक वाईफाई होता है इसी में ही सारे हैकर्स चोर भरे पड़े होते हैं एंड दे आर वेटिंग फॉर देयर विक्टिम्स. सो नेवर यूज पब्लिक वाईफाई. थोड़ा मोबाइल का डेटा यूज कर लीजिए. और जूस जैकिंग. जूस जैकिंग इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है. फोन मोबाइल फोन हमारा बैटरी कम हो गई है, ऐसी कोई पब्लिक जगह में है, एयरपोर्ट में है, स्टेशन पर है, कहीं भी है तो अरे वो चार्जिंग पॉइंट है, चलो चलो अपना फोन चार्ज करते हैं. तो उसमें क्या होता है, उसमें यूएसबी में आप अपना फोन चार्ज करते हैं तो उसमें फोन तो चार्ज होगा बट रिवर्स डेटा फ्लो भी होगा अगर अगर वो यूएसबी चार्जर किसी ने हैक करा हो. ओके, तो क्या होगा, आप उधर से आपको पावर मिलेगी लेकिन इधर से आपका डेटा थ्रू यूएसबी एक्सट्रैक्ट हो जाएगा. दिस इज कॉल्ड जूस जैकिंग. एंड ये जो कुछ ऑनलाइन चैलेंजेस होते हैं, सारी चैलेंज एंड उसमें सारी अपनी इंफॉर्मेशन देनी होती है, है या फिर आप 20 साल के बाद अपनी या फिर व्हेन यू आर 80 हाउ विल यू लुक और विच और किस हीरोइन या हीरो के आप यू नो सिमिलर हैं, आपके फीचर्स हैं, तो ये सारी इंफॉर्मेशन ये सोशल मीडिया में बहुत होती है. तो उसमें फॉर्म होता है जिसमें कुछ डेटा फिल करना पड़ता है, हैप्पीली हम फिल करते हैं. इतना मना करने के बाद मेरी खुद की फ्रेंड्स ये सब करती हैं और उससे क्या होता है, दैट इज हम अपना डेटा किसी को दे रहे हैं. मैंने बताया ना कि डेटा इज द मोस्ट प्रेशियस थिंग एंड दिस टेकिंग दिस काइंड ऑफ अ डेटा इज कॉल्ड डेटा हार्वेस्टिंग. हार्वेस्ट में अपने क्रॉप्स हार्वेस्ट करते हैं, इधर ये डेटा हार्वेस्ट करते हैं. जैसे हम जैसे फार्मर्स अपने क्रॉप हार्वेस्ट करते हैं उसको मार्केट में बेचते हैं, ये भी डेटा हार्वेस्ट करते हैं और उसको मार्केट में बेचते हैं. ओके,
सो रीचेक योर प्राइवेसी सेटिंग्स, इसके ऊपर मैं ज्यादा ध्यान दूंगी इन माय नेक्स्ट स्लाइड. और लॉस्ट एंड फाउंड यूएसपी, कई बार होता है कि आप अपने कॉलेज में हैं या स्कूल में हैं या कहीं जा रहे हैं, पार्क में हैं, वो एक यूएसबी ड्राइव मिल गई, अरे वाह आई फाउंड, ये तो फ्री यूएसबी ड्राइव मिल गई, चलो अच्छा हो गया, मुझे एक चाहिए भी थी, मेरे पास एक और हो जाएगी. Never, never, never do that. It's like a time bomb. वो USB drive हो सकता है किसी से गिर गई हो, पर ये भी हो सकता है किसी ने उसको उधर deliberately plant करा हो. They would have kept it there. और जैसे ही आप उसको अपने system में डालोगे, उधर से malicious software, that is the malware, वो आपके system में, आपके phone में या आपके laptop में या जो भी आप use कर रहे हैं उसमें आ जाएगा. और वो जो malicious software है वो सारा आपका डेटा हैक करके वो थर्ड पार्टी को, जिसकी यूएसबी है, वो देगा. तो छोटी छोटी चीजों में हमें अपने आप को कंट्रोल करना है. जैसे ये जो यूएसबी इज लाइक अ टाइम बॉम्ब, हमें अभी देखो इतना पता चल गया है कि किसी का अगर बैग कहीं स्टेशन में, पार्क में, मार्केट में मिलता है, हमको उस बैग को छेड़ना नहीं है, उस बैग में कुछ भी हो सकता है. तो आप वो एनालॉजी अपनी रियल लाइफ में करिए. अभी आई वॉज टॉकिंग अबाउट योर इन्वेजन ऑफ प्राइवेसी. सो जितने भी ये तो थोड़े से मैंने डाले हैं, पर जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, सोशल मीडिया एप्स हैं, ये सब आपकी प्राइवेसी ले रहे हैं. हम कहते हैं कि हमें फ्री सर्विस मिल रही है, जनाब फ्री कुछ भी नहीं है. वो आपका डेटा ले रहे हैं, आपका प्रोफाइल ले रहे हैं, कुछ भी फ्री नहीं है. अब हमें बताइए कि आप आज ये जो टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, पिछले 10 साल पहले शुरू हुई थी ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो सारे हैं, ये कंपनीज जो हैं, और 10-15 साल में वो दे आर द टॉप मोस्ट अर्निंग टेक्नोलॉजीज इन द वर्ल्ड. कैसे? हमारी डेटा की वजह से. ये सब हमारी वजह से. हम इनको डेटा दें, इनको यूज करें, हम ये नहीं कहते आप इनको यूज करें, पर अपनी प्राइवेसी सेटिंग्स उसमें चेक करें. वो मेरा नेक्स्ट स्लाइड. एक चीज और मैं आपको बताऊं, जब मैं गूगल मैप्स नया नया आया था तो मैंने यूज करना शुरू करा था, और तब मुझे इतना प्राइवेसी और साइबर सेफ्टी के बारे में इतनी जानकारी नहीं थी. एंड सो आई यूज टू हैपीली यूज गूगल मैप्स. और गूगल मैप यूज करने के लिए तो आपको अपनी लोकेशन भी ऑन करनी पड़ती है, या उबर यूज करने के लिए लोकेशन ऑन करनी पड़ती है. उसके बाद मैंने सीखा कि ठीक है, मुझे ऑफिस जाना है तो मैं उबर ओला ले रही हूँ, तो मैं लोकेशन ऑन करती हूँ और उसके बाद मैं अपनी लोकेशन ऑफ कर देती हूँ. मैं पूरे दिन कहाँ जाती हूँ, या घर में क्या पार्क में जाती हूँ या नेबर क्या जाती हूँ, मेरी कोई टैगिंग ना कर. तो अपनी जियो लोकेशन थोड़ा सा मुश्किल है, पर वो ऑन ऑफ करते रहिए. हाँ, मैं इसमें बता रही हूँ कि मैंने गूगल मैप में अपनी जियो टैगिंग ऑफ नहीं करी. और किसी दिन मैंने ऐसे ही गूगल मैप्स में जाके अपनी हिस्ट्री चेक करी. यू विल नॉट बिलीव, मेरी पिछली 3-4 साल की कहाँ कहाँ मैं गई हूँ, पूरी हिस्ट्री उधर थी. एंड दैट शुक मी कि मेरा ये सारा डेटा पब्लिक है, ये पब्लिक डोमेन में है, ये किसी और के पास है. हम क्यों अपने, हम अपनी रियल लाइफ में तो अपने किसी को बताते नहीं हैं कि हम कहाँ जा रहे हैं. जब हम छुट्टी पे जाते हैं तो हम अपने घर की बत्ती जला के जाते हैं, बाहर कुछ टॉवल वगैरह रख के जाते हैं, सो दैट नोबडी नोज दैट द हाउस इज एम्प्टी. बट द मोमेंट वी रीच रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट, वी वॉन्ट टू शो ऑफ एंड वी से गोइंग ऑन हॉलीडे. सेल्फी लेते हैं अपनी पूरी फैमिली के साथ, गोइंग ऑन हॉलीडे विद द फैमिली है फॉर 10 डेज, और उसी सोशल मीडिया में पोस्ट करते हैं जहां पर हमने एड्रेस दे रखा है. वो सोशल मीडिया ऐप आपका एड्रेस मैंडेटरी नहीं मांगता है, पर हमने जब उसका ऐप डाउनलोड कर रहे थे तो हमने नहीं देखा, हमने ध्यान ही नहीं करा कि एड्रेस वो मांग रहा है नहीं मांग रहा, हमने खुशी खुशी दे दिया हा? और वहां पर एड्रेस भी है, फोन नंबर भी है. और ऐसे हुआ है, एक जज थे दिल्ली में, एंड आई एम सेइंग यू नो दीस पीपल आर सो अवेयर एंड सो एडुकेटेड. उन्होंने ऐसे कुछ करा और जब वो आए वापस तो उनका घर खाली हो चुका था, उनके घर में चोरी हो चुकी थी. तो ये सब चीजें हम लोग उस वक्त नहीं सोचते. हम लोग रियल लाइफ में तो ध्यान करते हैं, पर अपनी वर्चुअल लाइफ में हम ध्यान नहीं करते. सो कमिंग टू द गूगल ऐप, तो जैसे होता है होम एंड वर्क एड्रेसेस, होम एड्रेस, वर्क एड्रेस, मैंने नहीं सेट करा. मैं किसी को बताना नहीं चाहती ऑनलाइन कि मेरा घर कौन सा है, मेरे घर का एड्रेस क्या है और मेरा वर्क का एड्रेस क्या है.
लोकेशन हिस्ट्री भी मैंने ऑफ करके रखी हुई है, ये मैंने आपको अपना वाला दिखाया है, और लोकेशन हिस्ट्री सेव्स वेयर यू गो विद योर डिवाइस इवन व्हेन यू आर नॉट यूजिंग स्पेसिफिक गूगल सर्विस, इवन इफ यू आर नॉट यूजिंग द मैप, अगर आप अपने फ्रेंड के घर भी जा रहे हैं तो वो डेटा उनके पास होगा। तो अपना ये मैप्स खोलिए और इसमें अपनी हिस्ट्री ऑफ कर दीजिए, ठीक है। अब आ रही हूं, वेरी इंपॉर्टेंट इज प्रिवेसी सेटिंग्स, ठीक है। हम अपने घर में कर्टन वर्टन लगा के रखते हैं, अपने घर की बात किसी बाहर नहीं करते हैं, और घर में क्या हो रहा है हम किसी बताना नहीं चाहते हैं, लेकिन ऑनलाइन में तो हम बड़ी शेयर बन जाते हैं। वो क्यों बनते हैं, मैं एक छोटी सी आपको एग्जाम्पल दूं। जब हम किसी सोशल मीडिया में कहीं कुछ पोस्ट कर रहे होते हैं, नहीं? तो हम अपने घर के बड़े सेफ एटमोस्फियर में बैठे होते हैं, है ना। तो जैसे अब सेशन आप ले रहे हैं, आप अपने या तो कॉलेज में या स्कूल में या सेफ घर में बैठे होंगे, मैं घर से सेशन ले, है? तो हमें सेंस ऑफ फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी कहते हैं, इसे फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी आ जाता है, और हम ये नहीं देखते कि हम तो फिजिकली अपने घर में बैठे हैं, पर डेटा जो हम शेयर कर रहे हैं वो पूरे वर्ल्ड के साथ शेयर कर रहे हैं। सो नेक्स्ट टाइम आप जब अपने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करें या अपने सोशल मीडिया पे अपने फोटोज पोस्ट करें, है, तो अपने दिमाग में डालिए, अरे मैं तो भीड़ वाली जगह में बैठा हूं, मैं तो एक रेलवे स्टेशन पे बैठी हूं, अगर आपने दिमाग में ये डाल देंगे जहां पर बहुत सारे लोग हैं और मुझे अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। हम लोग जब मार्केट जाते हैं हम अपना पर्स दबा के रखते हैं, हम लोग जब रेलवे स्टेशन जाते हैं हम अपना सामान अपने पास रखते हैं, हम लोग जब बैंक जाते हैं हम अपनी चीजें फैला के लोगों के सामने अपने अकाउंट नंबर और वो सब ट्रांजैक्शन नहीं करते, हम अपना चुपचाप कोने में जाके करते हैं, जो कुछ फॉर्म्स फिल करने हैं। लेकिन ऑनलाइन में हम कोई सावधानी नहीं बरतते हैं। तो एक, अगर आप, वही कह रही हूं बार बार, आप इस सेंटेंस से बाद में शायद परेशान हो जाएं, पर मैं फिर भी बोलूंगी, जो सेफ्टी प्रिकॉशंस रियल लाइफ में करते हैं वो ऑनलाइन लाइफ में भी करेंगे, तो आप अपना इंटरनेट को खूब इंजॉय कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम आप फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, अपने दिमाग में रखिए, सोचिए मैं तो भरे हुए बैंक में बैठा, नेक्स्ट टाइम आप सोशल मीडिया में कुछ पोस्ट कर रहे हैं ये सोचिए कि मैं तो शायद एक रेलवे स्टेशन में बैठा हूँ जहां मुझे बहुत लोग देख रहे हैं, क्योंकि जो काम आप कर रहे हैं, जो आप पोस्ट कर रहे हैं, वो उसका एक्सेस बहुत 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 सारे लोगों को है, वो पब्लिक है। सो जस्ट कीप दैट इन माइंड। अच्छा, अभी व्हाट्सएप खोलिए अपना, इसमें थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना चाहूंगी मैं, और आपको सिक्योरिटी सेटिंग्स के बारे में बताना चाहूंगी। सो व्हाट्सएप ओपन हो गया, तो इसमें आप सेटिंग्स में जाएंगे, जो एक सेटिंग वाला ऑप्शन है, सेटिंग्स में जाएंगे। जब आप सेटिंग्स में जाएंगे तो ये आपका स्क्रीन आ जाएगा, ये आ गया सबका स्क्रीन। इस स्क्रीन में आप प्राइवेसी की तरफ ध्यान दीजिए, प्राइवेसी, इस स्क्रीन में आके आप प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे, जस्ट क्लिक ऑन प्राइवेसी। जैसे ही आप प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे आपका नेक्स्ट स्क्रीन आ जाएगा, प्राइवेसी चेकअप, कंट्रोल योर प्राइवेसी एंड चूज द राइट सेटिंग्स फॉर यू, स्टार्ट चेकअप। मैं 2 मिनट और दे रही हूँ आपको, 2 मिनट नहीं, 30 सेकंड्स दे रही हूँ, अगर किसी का व्हाट्सएप ओपन नहीं हुआ तो वो यहां तक आ जाए प्लीज। ठीक है, तो ये सिक्योरिटी चेकअप। अब उस सिक्योरिटी चेकअप, वो जो ब्लू बटन है, वो लिंक है, उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी ये डिटेल्स आ जाएगी। ठीक है, योर प्राइवेसी मैटर्स, चूज हु कैन कॉन्टैक्ट यू, प्राइवेसी चेकअप, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो ये आपका आ जाएगा। इसमें आएगा चूज हु कैन कॉन्टैक्ट यू, तो अगर आप, मैं और ज्यादा स्क्रीनशॉट नहीं दे पाई मैं आपको, मतलब इसमें आई कुडंट पुट, सो सबसे पहले क्लिक करिए चूज हु कैन कॉन्टैक्ट यू। इसमें ग्रुप्स का प्रॉब्लम आती है कि जब आपके बिना परमिशन के या बिना आपकी नॉलेज के आपको किसी ग्रुप्स में डाला जाता है, एक तो वो हमारा टाइम लेता है, दूसरे अगर वो कोई
टेररिस्ट ग्रुप है, रेशियल ग्रुप है, गलत काम करने वाला ग्रुप है और आप उस ग्रुप के पार्ट हैं और कल को उस ग्रुप को पकड़ लिया तो आपका आपका नाम भी बीच में आएगा। तो क्यों हम ऐसे ग्रुप्स का पार्ट करें, क्यों हम किसी को अलाउ करें जो हमें ग्रुप्स में ऐड कर दे। साइलेंस अननोन कॉलर्स, ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट्स एंड स्टॉप रिसीविंग कॉल्स एंड मैसेजेस स्टेटस, इन सबको क्लिक करेंगे तो आपको एक और स्क्रीन आएगा। जैसे ग्रुप्स में who can add me, everyone, my contacts accept, so ki my contacts accept kar dijiye, okay, ya agar aap kisi ka naam dena chahte hain de sakte hain. Fir aap aata hai silence unknown callers, to isko bhi iska button right ki taraf push kar dijiye, ye green ho jayega, this means aapke paas unknown callers se matlab calls aayengi par wo bajengi, theek hai. ब्लॉक कॉन्टैक्ट्स, अगर आप आपके पास एवरी पर्सन हैज अबाउट 600-800 कॉन्टैक्ट्स, अगर आप ये ब्लॉक कॉन्टैक्ट्स में जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सारे कॉन्टैक्ट आ जाएंगे, तो आप उसमें से देख सकते हैं कि आप किसको ब्लॉक करना चाहें, ठीक है. अब मैं फिर से वो ब्लू बटन जाके फिर से प्राइवेसी सेटिंग पे जा रही हूँ. कंट्रोल योर पर्सनल इंफॉर्मेशन है, प्रोफाइल फोटो, पर्सनल, अभी अभी मैं कंट्रोल योर पर्सनल इंफॉर्मेशन पे आ गई हूँ. प्रोफाइल फोटो, चूज हु कैन व्यू योर प्रोफाइल फोटो. अब हम हर एक को अपनी फोटो क्यों दिखाएं, तो जनरली सब लोग कॉन्टैक्ट करते हैं. लास्ट सीन एंड ऑनलाइन, आपको क्यों मोस्टली जनरली ये ऑफ होना चाहिए, बताऊं क्यों? क्योंकि कोई आप पर ट्रैक करेगा, अदरवाइज आप देखते हैं ना कि आपका फ्रेंड सुधीर सक्सेना, सुधीर सक्सेना वाज ऑनलाइन टू मिनट बैक और टू आवर बैक. आप क्यों चाहते हैं कि कोई आपका ट्रैक करे? तो नोबडी इस पे करो, ठीक है. सो ये पर्सनल इंफॉर्मेशन हो गया. एंड एड मोर प्रिवेसी टू योर चैट, टू योर चैट्स, एंड टू एंड, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड टू एंड एनक्रिप्टेड बैकअप्स, उसको ऑन कर दीजिए. और सबसे लास्ट, एड मोर प्रोटेक्शन टू योर अकाउंट, तो स्क्रीन लॉक करना चाहे तो कर दीजिए, टू स्टेप वेरिफिकेशन को तो बिल्कुल ऑन कर दीजिए. सो आप अभी इसको अपने फ्री टाइम में एक्सप्लोर करके ट्राई कीजिए, ठीक है. सो ये, तो मेरा कहने का ये मतलब है कि आप अपनी सेटिंग्स आपके आपके हाथ में है, सॉरी आपकी सेटिंग्स आपके, ये पिछला स्क्रीन थोड़ा गड़बड़ हो गया था, आगे चला गया था. तो चूज हु कैन कॉन्टैक्ट यू, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, एड मोर प्राइवेसी टू द चैट्स. तो ये प्रिवेसी सेटिंग्स ऑन व्हाट्सएप हो गया है. कोई इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकता है, क्योंकि इतना याद नहीं रहता, ठीक है. तो ये है प्राइवेसी सेटिंग्स व्हाट्सएप पे. आप कंट्रोल कर सकते हैं कि, और ये जो प्लेटफॉर्म्स है इन्होंने आपको कंट्रोल करने की पावर दी है. ओनली थिंग, हम लोग को या पता नहीं होता और या फिर हम थोड़े से लेजी हो जाते हैं. अब नेक्स्ट आते हैं फेसबुक पे. फेसबुक का जो है, आप प्लीज इसकी फोटो ले लीजिए, क्योंकि ये मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती, इसको एक्सप्लेन करने में मेरे को बहुत टाइम लगेगा. ऐसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, लिंक्डइन, ट्विटर, ट्विटर अब एक्स हो गया है, आप कहीं भी जाके अपनी प्रिवेसी सेटिंग्स अपनी कंट्रोल कर सकते हैं कि कौन कितना देखे. अभी नेक्स्ट स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें है गूगल. गूगल में यू कैन मैनेज योर अकाउंट. अब आप देखिए, मैंने गूगल पे इस पेज पे कैसे गई हूँ, मैंने सिर्फ अपना ये जो एन ऊपर है, एन पे मैंने क्लिक करा था, तो मेरे पास ड्रॉप डाउन आ गया था मैनेज योर गूगल अकाउंट, मैंने उस पे क्लिक करा तो मैं इस पेज पे आ गई. तो इसमें आप प्राइवेसी एंड पर्सनलाइजेशन, अगर आप इस पे क्लिक करेंगे मैनेज योर डेटा एंड प्राइवेसी, आप अपनी सारी प्राइवेसी सेटिंग्स अप्लाई कर सकते हैं. ओके, सिक्योरिटी टिप्स हो गया, वो आपको मिल सकती हैं, ठीक है. और कुछ प्राइवेसी सजेशंस भी गूगल से आते हैं जो आप अप्लाई कर सकते हैं. सो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपना इस, और इस सेशन के तुरंत बाद, क्योंकि बाद में सब भूल जाता है, अपने अकाउंट्स की प्राइवेसी सेटिंग करिए. अपने अकाउंट की करने के बाद आप अपने फैमिली की भी जरूर करिए, ठीक है. नाउ कमिंग टू द रेस्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन. ओके, अगर किसी को कोई इसमें क्वेश्चन है, कुछ अगर मुझे दोबारा दिखाना है तो मैं सेशन के एंड में फिर भी दिखा सकती हूँ, मुझे इससे बता दीजिए. ओके, कि अगर इसमें मैम प्लीज प्रीवियस स्लाइड फॉर स्क्रीनशॉट. ओके,
मैं फिर से एक बार मैं थोड़ी थोड़ी देर एक स्लाइड पे क्योंकि सो दैट यू कैन टेक द फोटो. ये आ गई व्हाट्सएप की स्लाइड. ठीक है, मैंने सब हाईलाइट भी कर लिए हैं सो दैट आपको मुश्किल ना हो. ये आ गई फेसबुक की स्लाइड जिसमें फेसबुक के प्रिवेसी सेटिंग. आपको फेसबुक में नीचे मेन्यू में जाना है, इधर नीचे मेन्यू में, और फिर प्रिवेसी सेटिंग्स आ जाती है. ठीक है, और ये होगी गूगल की. इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसकी फोटो ले लीजिए. राइट, थैंक यू. नाउ आई एम मूविंग अहेड. सो पहले तो था सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ योर डेटा. अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूं, ये जो सेटिंग्स अभी मत अप्लाई कीजिए, क्योंकि अगर आप अभी अप्लाई करेंगे तो आप अभी सबके, मैंने देख रही हूँ फोटो में लोगों के सिर नीचे हैं, इसका मतलब है आप कर रहे हैं जो मैं आपको कह रही थी. बट प्लीज नॉट नाउ, क्योंकि हम, ये आपका होमवर्क है, क्योंकि हम अपनी क्लास में जो होमवर्क देते हैं हम बच्चों को क्लासरूम के दौरान नहीं करने देते, नहीं करने देते ना. तो प्लीज ये आपका होमवर्क है, क्लासरूम अभी चल रहा है. ठीक है, सो पर्सनल वेलबींग एंड, पहले था डेटा सिक्योरिटी, अब है पर्सनल वेलबींग एंड सिक्योरिटी. हम लोग एंड ऑन एन एवरेज अ पर्सन स्पेंड्स अबाउट फोर टू, एन एडल्ट स्पेंड्स डेफिनेटली 4 to 5 hours ऑन द इंटरनेट. ये थोड़ा मैं कम ही बता रही हूँ, क्योंकि उसमें आपका यूट्यूब भी आता है, व्हाट्सएप भी आता है, सारे ये सब, और यू नो ब्राउजिंग भी आता है, सब कुछ भी आता है. तो अगर आप 4, 5, 6 घंटे इंटरनेट पर हैं, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जब आप इंटरनेट पे हो तो आप स्ट्रेस ना हो, आपको कोई फियर ना हो, आपको कोई तंग ना कर रहा हो, आपको कोई हैरिस ना कर रहा हो. तो ये मैं थोड़ा फटाफट बताऊंगी, क्योंकि ये, और ये सब क्यों होते हैं कि आप अगर अपनी जो मैं बोल रही हूँ प्रिवेसी सेटिंग्स नहीं कर रहे हैं तो आपकी आइडेंटिटी थेफ्ट हो सकती है. आपका जो आपका नाम या आपके डिटेल्स कोई लेके आपको इम्पर्सनेट करके गलत काम कर सकता है. ठीक है, अगर आप, सेकेंड इज रेपुटेशन मैनेजमेंट. अगर आप, कैन आई रिक्वेस्ट पीपल टू स्विच ऑन द वीडियो प्लीज, बिकॉज आप टीचर्स हैं, आप समझ सकते हैं अगर वीडियो, मतलब बच्चे अगर नहीं देख रहे टीचर की तरफ तो टीचर को बड़ी अनकंफर्टेबल फीलिंग हो जाती है. मुझे नहीं पता कि आप लोग अपनी जगह पर भी हैं या नहीं हैं, तो मेरी काइंड रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज अपना वीडियो ऑन कर दीजिए. ये एज इट इज आपका वर्किंग टाइम है और मुझे थोड़ा अच्छा लगेगा कि लोग मेरी बात सुन रहे हैं. ओके, थैंक यू. काफी लोगों ने ऑन कर दिए, थैंक यू. द सेकेंड इज रेपुटेशन मैनेजमेंट. ओके, रेपुटेशन बहुत, अपनी हमारी रियल लाइफ में रेपुटेशन इंपॉर्टेंट है, पर हम अपनी ऑनलाइन में हम भूल जाते हैं कि जैसे मैंने बोला कि हम लोग ना अपने फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी में आ जाते हैं, है ना. तो हम अपने कई, हम कुछ चीजें ऐसी पोस्ट कर देते हैं जिससे हमारा रेपुटेशन खराब हो सकता है. सॉरी सॉरी सॉरी, ये बार बार इधर जा रहा है. तो जिससे हमारे रेपुटेशन को कुछ नुकसान हो सकता है. तो हमारा ऑनलाइन रेपुटेशन उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना रियल लाइफ में है. ये अपने स्पेशली जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं उनको जरूर बताइए जो आगे पढ़ना चाहते हैं, बिकॉज आजकल जो कॉलेजेस हैं वो आपका वो स्टूडेंट्स के ग्रेड्स तो देखते हैं, पर साथ साथ में उनकी ऑनलाइन स्क्रूटनी भी करते हैं कि ऑनलाइन उन्होंने क्या करा. तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ कि हार्वर्ड में एक स्टूडेंट था, उसको प्रोविजनल एडमिशन मिल गया, और ये ट्रू स्टोरी है, ये कोविड के टाइम की स्टोरी है. और लेकिन जब उसको प्रोविजनल एडमिशन मिला, लेकिन जब अथॉरिटीज ने उसका सोशल मीडिया चेक करा तो पता चला कि वो सोशल मीडिया प्रोफाइल बहुत ही नेगेटिव है, रेशियल सेक्सुअल मिसकंडक्ट अब्यूजिंग सब था. सो दे कैंसल्ड हिज एडमिशन. दैट स्टूडेंट वेंट टू द कोर्ट, but then court also said that the final decision rests with the college. So aajkal colleges bhi, shaadi ke liye bhi, job ke liye bhi, har koi online activity bhi dekhta hai, because wo bhi aapki ek personality ka angle darshata hai. मैंने बोला जैसे फिजिकल वेलबींग बहुत इंपॉर्टेंट है, एडिक्शन नहीं होना चाहिए, इमोशनल वेलबींग बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई आपको हैरेस ना कर रहा हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. फिर उसके बाद फेक न्यूज और मिस इन्फॉर्मेशन से बच के रहिए, और क्योंकि ऑनलाइन ये बहुत जल्दी फैलती है और गलत न्यूज तो वैसे ही आपकी तरह फैलती है. और एथिकल कंडक्ट रहिए, जो आप अपनी रियल लाइफ में करते हैं
जो एथिक्स या वैल्यूज फॉलो करते हैं वो आप ऑनलाइन भी करिए, तो दिस विल एंश्योर योर पर्सनल वेलबींग एंड सिक्योरिटी। नाउ कमिंग टू अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, फाइनेंशियल फ्रॉड्स। तो जैसे पीछे वाले आई हैड आस्क्ड अ क्वेश्चन, सो पीपल सेड 3, 4, 5, 6, यू नो पीपल अराउंड यू हैव बीन हैव गॉट इन टू फाइनेंशियल स्कैम्स एंड फ्रॉड्स। तो उनको एक बार फटाफट डिस्कस कर लेते हैं, फिर उनके मैं आपको सेफ गार्ड्स भी बताऊंगी। सो जैसे ओटीपी स्कैम, ओटीपी स्कैम सबको मालूम है, कोई आपको फोन करके बोलेगा कि आपके पास इसका ओटीपी आया होगा, आप शेयर कर दीजिए। ओटीपी इज वेरी वेरी पर्सनल। बैंक्स भी कहते हैं कि हम कभी भी ओटीपी नहीं मांगे, कभी भी। तो ओटीपी स्कैम बहुत होते हैं, लोग समझते नहीं है, पीछे से बड़ी मीठी आवाज आती है, बड़ी अच्छी आवाज आती है कि आपका ये ट्रांजैक्शन में ओटीपी शेयर कर दीजिए, हम आपको हेल्प कर देंगे, या आप छुट्टी जा रहे हैं, आपके पास हम आपको फ्री छुट्टी दे रहे हैं और आपके पास मैसेज आया होगा, ओटीपी भी आया होगा, तो लोग शेयर कर देते हैं। केवाईसी स्कैम भी हमें पता है, बहुत हुआ था केवाईसी स्कैम। केवाईसी में हम अपनी आधार कार्ड से लेके सारी डिटेल्स ऑनलाइन उनको दे देते हैं। अगेन, कभी भी केवाईसी ऑन द फोन किसी को मत दीजिए। केवाईसी करने के सिर्फ दो तरीके हैं, या तो बैंकिंग साइट पे जाइए या बेस्ट इस बैंक में जाइए और फॉर्म फिल कीजिए। थोड़ा सा एफर्ट है, कोई बात नहीं, पर उसके रिपरकशंस अदरवाइज बहुत होते हैं। क्रेडिट डेबिट कार्ड फ्रॉड्स हमें पता है कि बहुत होते हैं, एटीएम फ्रॉड्स भी बहुत होते हैं। एटीएम में गलत जगह पे, ऐसी जगह पे कैमरे लगे होते हैं कि जिसमें जो आप पासवर्ड डाल रहे हैं वो, या फिर जो आप पिन डाल रहे हैं तो वो उसका फोटो आ जाता है, और उनका जब आप एटीएम में जाते हैं जहां पर कार्ड इंसर्ट करते हैं तो उसमें कोई ऐसा कैमरा लगा होता है जो आपके कार्ड को स्कैम करता है, आपके कार्ड का मिरर कर देता है। तो जब भी एटीएम जाएं तो वो देखें थोड़ा सा, वो हिला के, अगर क्योंकि ये जो एक्सटर्नल डिवाइस है ये पता चल जाती है उसमें है। पर एक और मैं बात करूंगी, मैं कभी भी स्टैंड अलोन एटीएम में नहीं जाती हूँ। बाय स्टैंड अलोन एटीएम मतलब कि कॉलोनी का एटीएम, नुक्कड़ का एटीएम, मैं जब भी एटीएम यूज करती हूँ मैं बैंक के साथ वाले एटीएम में जाती हूँ। क्यों? उधर ये सब फ्रॉड होने के चांसेस बहुत कम होते। एटीएम यूज कीजिए, बट कोशिश करिए कि आप अगर बैंक के पास वाला एटीएम यूज करें, और अगर आप एटीएम कहीं और का भी यूज कर रहे हैं, जो जो मैंने प्रिकॉशंस आपको बताए हैं वो कीजिए। क्रेडिट डेबिट कार्ड पे आती हूँ, हम अपना क्रेडिट कार्ड दे देते हैं, पेट्रोल फिल करते हैं, तो सर आपके क्रेडिट कार्ड से पे करेंगे, डेबिट कार्ड से? हाँ जी, हम कार्ड से पे करेंगे। वो आपका कार्ड लेके चला जाता है अंदर है, और आपको आपके कार्ड के पूरी डिटेल्स है उधर। उस कार्ड में आपके कार्ड का नंबर है, एक्सपायरी डेट है, और सीवीवी है पीछे। जब आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपसे सीवीवी पूछा जाता है, अगर वो सारी डिटेल्स दे दी तो कोई भी वो कार्ड यूज के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके शॉपिंग कर सकता है। नेट बैंकिंग फ्रॉड्स होते हैं, और नेट बैंकिंग फ्रॉड्स इसलिए नहीं होते कि उनकी बैंकिंग की साइट में प्रॉब्लम है, ये इसलिए होते हैं कि ये हमारी गलती होती है। तो जब हम नेट बैंकिंग करते हैं तो हमें बड़े ध्यान से देखना चाहिए कि वो का, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, तो कई बार हम गूगल से सर्च करते हैं वो बैंक का नाम, वो कभी नहीं करना, कभी नहीं करना, क्योंकि जब आप गूगल से सर्च करते हैं तो आपको फेक बैंकिंग साइट्स भी मिल सकती हैं, ठीक है। और वो चेक कई बार आईसीआईसी बैंक हम देखते नहीं है, उसी टाइप का लोगो लगा होता है, हम सोचते हैं ये तो आईसीआईसीआई बैंक है, और हम उसमें अपना सारा यूजर नेम पासवर्ड वगैरह सब डाल देते हैं। दूसरी बात है जो यूआरएल है जिसमें एड्रेस लिखा है बैंक का, उसमें देखिए HTTPS होना चाहिए, एस मतलब सिक्योर, और उसके साथ एक छोटा सा पैडलॉक, एक छोटा सा ताला होगा। तो आप ताला देखिए, HTTPS देखिए, बैंक का 2-3 बार चेक कीजिए, क्योंकि उसमें HDFC या HFDC बैंक एक नजर में नहीं पढ़ा जाता। और कभी भी गूगल से कोई भी सर्च मत कीजिए। आप क्या कर सकते हैं, आप वो जो साइट को राइट क्लिक करके या तो पिन कर सकते हैं या उसको अपनी रीडिंग लिस्ट में सेव कर सकते हैं कि आप उस पे दोबारा वहीं से जाएं, कि आपको दोबारा टाइप ना करना पड़े। रैंसमवेयर तब होता है जब किसी ने अपना पासवर्ड वीक डाला हो, तो ये जनरली इंडिविजुअल्स का कम होता है, ये ऑर्गेनाइजेशंस का बहुत होता है, स्कूल्स कॉलेजेस में ये बहुत होता है। देखिए, स्टूडेंट डेटा इज वेरी वेरी सेंसिटिव,
और क्या होता है कि वहां पर अगर किसी ने सिक्योरिटी लेवल पे कोई चूक करी हो तो एनीबडी कैन गेट एक्सेस टू दैट, चेंज द पासवर्ड्स एंड देन आस्क फॉर मनी. स्कूल्स कॉलेजेस में इतने पैसे नहीं होते हैं और क्यों दे, तो ये मैं आपको बताना चाहूंगी. ये लेटेस्ट है कि जनरली हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में इतने ज्यादा बहुत लोगों के पास पासवर्ड्स होते हैं, तो वहां पर हमें प्रोटोकॉल्स होने चाहिए हैं. ये कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग ने एक कोर्स स्टार्ट करा है. आप कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग की साइट पे जाइए ऑन सेफ्टी इन एजुकेशनल स्पेस. ये कोर्स है, ऑनलाइन बुक है, कोर्स है. अगर आप ये ले लेंगे तो आप अपने इंस्टीट्यूशन में सपोर्ट कर सकते हैं सेफ्टी का. और ये फ्री कोर्स है, 3 हफ्ते का कोर्स है. सो फिशिंग, विशिंग, स्मिशिंग में मैं आऊंगी, डीप फेक फ्रॉड्स भी मैं आपको बताऊंगी. तो फिशिंग क्या है? फिशिंग आता है, जैसे फिशिंग में क्या है, हमारे पास वो हुक होता है, बेट होता है और हम मछली पकड़ते हैं. तो इसका थोड़ा सा स्पेलिंग चेंज हो गया है, इसको PH बना दिया गया है. सो फिशिंग इज अ साइबर क्राइम जिसमें आपको जो कोई कॉन्टैक्ट करेगा थ्रू ईमेल, टेलीफोन और टेक्स्ट मैसेज, तो वो बोलेंगे कि मैं बैंक से बोल रही हूँ, मैं इस इंस्टीट्यूशन से बात कर रहा हूँ, या मैं आपका फ्रेंड हूँ, तो आप उस हमें आपकी ये इंफॉर्मेशन चाहिए है. जैसे अगर आपको फोन पे कोई KYC पूछ रहा है, ये भी फिशिंग, फिशिंग फॉर इंफॉर्मेशन. और ये फिशिंग करके वो आपकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेके उसको मिसयूज कर सकते हैं. और अगर आप बोलेंगे ये क्या है, ये स्मिशिंग. स्मिशिंग तब होता है जब आपको कोई SMS आए जिससे आपको कोई जेन्युइन वो पर्सन नहीं है, पर जेन्युइन फेक, जेन्युइन पोज करके वो पर्सन फेक है. ओके, तो वो आपकी इंफॉर्मेशन लेता है, ठीक है. एंड देन देर आर ऑल्सो द वॉइस स्कैम्स, ठीक है. सो जब कोई हैकर ये फिशिंग अटैक लॉन्च करता है, ही और शी इज ट्राइंग टू ट्रिक यू इनटू बिलीविंग दैट द मैसेज इज फ्रॉम लेजिटिमेट सोर्स. भाई मैं तो फलाने बैंक से हूँ, एंड हम लोग सोचते हैं अच्छा हमारा अकाउंट है उसमें थ्रू होगा, पर हम ये नहीं समझते कि हमने अपनी इंफॉर्मेशन इतनी पब्लिक करी हुई है कि वो अगर वो आपको बोलते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ ये है, आपका नाम ये है, आपका एड्रेस ये है, तो आप बिलीव करना शुरू कर देते हैं. और उसको वो कहाँ से मिला? उसको वो पब्लिक डोमेन से मिला. जैसे मैंने बोला कि अभी हमारा कुछ भी प्राइवेट नहीं है, सब कुछ पब्लिक है. क्यों? हमने प्रिवेसी सेटिंग्स नहीं अप्लाई करी हुई. तो मैडम सर, जाके प्रिवेसी सेटिंग्स अप्लाई कीजिए और अपनी सुरक्षा खुद कीजिए. एक है सिम स्वॉप, इसमें हमारी गलती नहीं है. और ये कुछ 4-5 महीने पहले हुआ था कि वन पर्सन इन दिल्ली वॉज ड्यूप्ड ऑफ 50 लाख रुपीज. तो उसका क्या हुआ कि उसका जो उन्होंने किसी तरीके से वो जाके डुप्लीकेट सिम बना दिया. डुप्लीकेट सिम बना के जो भी इस पर्सन के पास बैंकिंग के डिटेल्स थी उसके फोन से ले लिए. जो मैसेज आते थे तो वो उनके पास भी मिरर होते थे, इसके पास भी मिरर होते थे. तो उनके पास उसके सारे बैंक डिटेल्स आ गए. जब उसने कोई अपना बैंक ट्रांजैक्शन करा, उसके पास OTP आया, तो उसने तो कुछ 1000 रुपए करके अपना काम वो कर दिया, लेकिन वो लॉग आउट नहीं हुआ. तो उन्होंने वही OTP उसका यूज करके, जो जिसकी कॉपी उनके पास भी आ रही थी, जो मैसेज उनके पास भी आ रहा था, 50 लाख रुपीज ले लिए. ये दीज आर नॉट मेक बिलीव केसेस. ये जितने केसेस मैं बता रही हूँ ये केसेस हुए हुए हैं, और ये बहुत मतलब नोन केसेस हैं, ये न्यूज़पेपर में भी छपे हुए. अब सबसे बड़ा आजकल क्या इशू है वो है, मतलब कहते हैं बून भी है और बेन भी है, और वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. आप में से कितने लोग ChatGPT यूज करते हैं? थोड़ा चैट में डालिए प्लीज. ChatGPT एक AI टूल है, वो कौन कितने लोग यूज करते हैं? ओके, नाउ इट्स अ वेरी यूजफुल टूल, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट टूल. एंड पर इसको यूज करने में हमें दो चीजें चाहिए, इंपॉर्टेंट होती हैं, कि हम ऐसा ना हो कि हम ChatGPT से कोई अपना ऐसे लिखल वाके या कुछ करके उसको हम अपना करके भेजें.
we run a competition called as e-raksha competition for schools and colleges. और पिछले साल हमारे पास जो हमने essays वगैरह लिखने को बोले थे कि what does cyber safety mean to you, to students and teachers, 50% हमारे AI written आए, क्योंकि हमारे पास softwares होते हैं to check कि भाई ये AI के थ्रू मशीन के थ्रू है ये या फिर किसी और से कॉपीड है या खुद के हैं. तो वेरी सैडली सीनियर एजुकेटर्स फैकल्टी फ्रॉम कॉलेजेस स्कूल्स टीचर्स एंड स्टूडेंट्स हमारे पास 50% फेक आए थे, ये AI ड्रिवन आए थे. तो एक चीज आई एम श्योर आप लोग जो नोट कर रहे होंगे, अपने स्टूडेंट्स से भी इफ दे वांट टू यूज लेट देम यूज, पर कहते हैं ना एथिक्स एथिक्स एंड वैल्यूज, उसमें एथिक्स एंड वैल्यूज की बात जरूर कीजिए. अच्छा अब वापस आते हैं AI के ऊपर. अब देखिए जो चैट जीपीटी यूज करते हैं वो तो बोलेंगे हमारी लाइफ तो बड़ी कंफर्टेबल हो गई है ना, हो गई कि नहीं, लेकिन टेक्नोलॉजी इज अ बून एंड अ बेन आल्सो, अच्छा भी होता है बुरा भी होता है. क्या होता है डीप फेक में, ये जो आपके जैसे किसी का फोटो है, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स यूज करके उस फोटो का लिप सिंक करके कुछ भी बुलवा सकते हैं. हम एक ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करके हम कोई ऑडियो मैसेज बना सकते हैं जिसकी आवाज हमारी आवाज से या हमारे फ्रेंड की आवाज से सिमिलर है. ये डीप फेक इसलिए कहते हैं बिकॉज दिस दीज आर फेक थिंग्स बीइंग प्रोड्यूस्ड यूजिंग डीप टेक्नोलॉजीज. ओके, पिक्चर्स भी होती हैं, जैसे किसी का लुक भी चेंज कर दिया या मॉर्फिंग कर ली. मॉर्फिंग तो चलो पुराना शैलो फेक है, डीप फेक नहीं है. पर डीप फेक में मैं आपको बताऊंगी कि परसों की बात है और मेरी वेरी क्लोज फ्रेंड लिविंग नियर माय हाउस, उसका मुझे मैसेज आया कि माय हस्बैंड हैज लॉस्ट 75,000 रुपीज because of you know he got a video call from his friend in US asking for money aur unhone paisa bhej diya aur baad mein pata chala ki wo uske friend ne manga hi nahi to wo dopahar ko 2-3 baje baithe hue the kahin to unke paas ek video aaya usme unke friend ki photo thi jisse wo kafi saal se nahi mile the aur wo photo aur ekdam wo recognize kar liya unhone photo wo photo baat kar rahi thi ki ये पर्सन का नाम जो नरेश था कि नरेश यार मैं तो यूएस में हूँ, मेरी सिस्टर का एक्सीडेंट हो गया है तो मेरे को 75,000 की बहुत जरूरत है, तो आप प्लीज मेरे ये इंडिया वाले अकाउंट में ये डाल देगा. तो ऑब्वियसली अब ये पुराने दोस्त थे तो उसने बोला कि ठीक है मैं डाल दूंगा, अकाउंट नंबर भेज दो. तो उसने अकाउंट नंबर भेज दिया और इसको भेजने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था क्योंकि इंटरनेट ठीक नहीं था, आई वॉज नॉट वेरी स्टेबल, तो वो बार बार उसे फोन कर रहा था. फिर उसके बाद ऑडियो फोन शुरू हो गया कि डाल दो, पैसे चाहिए, हॉस्पिटल मांग रहा है, उसको ब्लड चाहिए है, ये है. सो दिस माय फ्रेंड्स हस्बैंड नरेश, उसने 75,000 डाल. अब उसने ये नहीं देखा, उसने अपने जो फ्रेंड है उससे चेक नहीं करा कि भाई तूने, उसने ये नहीं देखा ये तो नंबर ही अलग है. तीसरी बात है जब क्योंकि उन्होंने मुझे बुलाया कि अब हम क्या करें, मैंने कहा तुम्हें पहले तो नंबर चेक करना चाहिए था. वो कहता है मैं यूएस से कॉल कर रहा हूँ लेकिन कॉल तो इंडिया से. नंबर टू वो कह रहा है कि मुझे पैसे चाहिए हैं तो आपको अपने फ्रेंड से वो, पर वो तुम्हारे फ्रेंड का नंबर तो नहीं है, है? तो आप उस नंबर पे फोन करना चाहिए था. तो ऐसे क्या होता है कि आगे वाला, क्योंकि तुम अपने फ्रेंड की शक्ल देख रहे हो परेशान है, तो ये ह्यूमन नेचर होता है हेल्प करने का. और हेल्प करने से क्या हुआ, उसके परसों 75 लाख रुपए निकल गए. अब 75 लाख लाने एक प्रॉब्लम है और दूसरी प्रॉब्लम है कि उसके फोन से उसके कॉन्टैक्ट्स चोरी हो चुके हैं. अगर उसके कॉन्टैक्ट्स चोरी ना होते तो ये जो हैकर है उसके पास उस पर्सन का नाम, उस पर्सन की फोटो कैसे आती, आप समझ रहे हैं? तो इसका मतलब है कहीं उसने किसी लिंक पे क्लिक करा होगा या इस टाइप के, जैसे मैंने बोला कोई लिंक है उसमें एक मॉलवेयर मिलिशियस सॉफ्टवेयर आ गया होगा और उसके फोन से उसने डेटा हार्वेस्ट रिट्रीव हैकर ने ले लिया होगा. अब हैकर के पास उसके सारे कॉन्टैक्ट्स हैं. और या फिर ये जो हम एप्स डाउनलोड करते हैं, हम ये नहीं देखते वो ऐप कितना सेफ है, उसके क्या रिव्यूज हैं, वो ऐप हमारा क्या क्या डेटा ले रहा है.
उस ऐप में हमने टिक कर दिया होगा कि दिस ऐप कैन टेक आवर हैव एक्सेस टू आवर कॉन्टैक्ट्स, वो ऐप फ्रॉडी ऐप है, आपको थोड़ी सी सर्विस देके इतना सारा डेटा कलेक्ट कर रहा है। सो ये सब चीजें हमें ध्यान में रखनी है। और ये जो डीप फेक में ऑडियो और वीडियो, और ये आजकल बहुत प्रेवलेंट है, ये मैंने उससे लिया है क्योंकि प्रेजेंटेशन थोड़ा टाइम पहले बनाया था तो ये न्यूज़पेपर में आया था। और 9 जुलाई अ केरला मैन लॉस 40,000 टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड स्कैम व्हेन समवन हु क्लेम टू बी अ फॉर्मर कोलीग कॉल्ड हिम एंड आस्क फॉर मनी टू हेल्प अ रिलेटिव इन द हॉस्पिटल। और जब आज मैं अपना स्लाइड्स ओपन कर रही थी तो आई वॉज एक्चुअली थिंकिंग कि ये तो मैंने कुछ टाइम पहले न्यूज़पेपर से आर्टिकल लिया और ये मेरी फ्रेंड के साथ परसों हुआ। सो जो अभी आप सोचिए, जो मैं आपको सेफ्टी प्रिकॉशंस बता रही हूँ, प्लीज कीप देम इन माइंड। आगे कभी आपके पास ऐसा कोई मैसेज आए तो मेरे पास एक क्वेश्चन आता है कि हम किसको ट्रस्ट करें किसको नहीं ट्रस्ट करें। बड़ा बड़ा इट्स अ वेरी सैड एंड सॉरी स्टेट कि हम अभी लोगों को ट्रस्ट भी नहीं कर सकते। आपसे कोई पैसे मांगता है, कुछ आपको ऐसे करने को बोलता है, आप पहले उसके उसको वेरीफाई कीजिए किसी और सोर्स, ठीक है। अभी मैं आपको सेफगार्ड्स बताती हूँ, कुछ रिपीट करूंगी कुछ नए बताऊंगी है। नेवर क्लिक ऑन अननोन लिंक्स, वो आप कुछ भी फ्री नहीं मिलेगा, कोई छुट्टी फ्री नहीं मिलेगी, कोई जूता कोई गाड़ी नहीं फ्री मिलेगी, कोई लिंक्स पे क्लिक मत कीजिए। डू नॉट डाउनलोड फ्री और पायरेटेड सॉफ्टवेयर। कई बार होता है कि हम कहते हैं कि चलो अभी क्या खरीदना है, इसका ये पायरेटेड वर्जन डाउनलोड कर लेते हैं, वो मूवी डाउनलोड कर लेते हैं पायरेटेड मूवी, उसके साथ वो आपको मूवी तो दे देगा तो आपके थोड़े से पैसे बच जाएंगे कि उसको आप मूवी आप सिनेमा थिएटर में नहीं देखो, लेकिन वो आपसे हजारों और लाखों रुपए ले लेगा बिकॉज वो मेलिशियस सॉफ्टवेयर मॉलवेयर आपके सिस्टम में आ जाएगा जिससे उसको वो उसको आपकी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। Do not share OTP or KYC details with anyone. Check the URL of the bank website. ये मैंने पहले भी बताया था कि बैंक की जो financial institutions हैं या कहीं application हो रही है, कोई college की website है, correct spelling. कितनी बार होता है कि हमारी जो brain है वो बड़ी fast पढ़ती है, हम उसको deliberately जैसे HDFC SBI SIB नहीं होना चाहिए, हम लोग SBI तीन वर्ड देखते हैं हम कहते हैं कि भाई हो गया एंड दिस इज द राइट वेबसाइट। करेक्ट स्पेलिंग, लोगो उसका चेक करना चाहिए, पैडलॉक होना चाहिए लेफ्ट हैंड साइड पे और HTTPS होना चाहिए, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। और कभी गूगल मत करिए, जैसे मैंने बोला कि उसको अपने रीडिंग लिस्ट में डाल दीजिए या उसको राइट क्लिक करके पिन कर दीजिए और उसी लिंक पे बार बार जाइए, गूगल से कभी मत सर्च करिए। यूज स्ट्रॉन्ग which are difficult to track, use two-factor authentication and login alerts जो मैंने पहले बोला था, recheck privacy settings on platform and application. Friends, ये आज का आपका homework है, अपनी privacy checking जाके set कीजिए, okay? और मेरे ख्याल group बना होगा, Dr. Gulshan इस group में अगर किसी को problem हो रही है, so can they post their query in the group? I would like to help them. So, क्योंकि मैं ये सेशन यही नहीं खत्म करना चाहती कि आप जब अपना होमवर्क करेंगे, होमवर्क में जो आपको परेशानी हो तो वो आपको आई शुड बी एबल टू हेल्प। थिंक बिफोर यू पोस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार कुछ पोस्ट लिया पोस्ट कर लिया तो वो मतलब हाथ से चिड़िया निकल जाती है। वेरीफाई इफ समवन प्रिटेंड्स टू बी योर फ्रेंड एंड फैमिली, ब्लॉक अनवांटेड कॉलर्स, मार्क सस्पिशियस ईमेल्स एज स्पैम्स, जो आती हैं कहीं कहीं और से ईमेल आती हैं तो उनको मत खोलिए। एक इंग्लिश में सेइंग है क्यूरियोसिटी किल्स द कैट, क्यूरियोसिटी किल्ड द कैट, मतलब वो कैट इतनी क्यूरियस थी कि वो उसने वो ऐसी जगह पे चली गई जहां पर, क्योंकि उसको उसको कोई वो इंफॉर्मेशन लेनी थी, उसको पता करना था कि किल्ड द कैट, ये एक फ्रेज। तो जो भी आपको अनवांटेड ईमेल्स आती हैं मत खोलिए, कोई बात नहीं, ज्यादा क्यूरियस होने की जरूरत नहीं है, किसी को आपको जरूरत होगी वो दोबारा भेजेगा आपके लिए। एंड नेट बैंकिंग विंडो से आप जो नेट बैंकिंग करते हैं उसको खाली क्रॉस करके बंद मत कीजिए, लॉग आउट कीजिए, ठीक है। खाली पर्दे बंद करने से
घर सेफ नहीं हो जाता है जब तक आप अपना डोर लॉक ना करें. सिमिलर अप्लाई सिमिलर एनोलॉजी. ओके देन प्रिवेंट प्रिपेयर एंड प्रोटेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. बैंक डिटेल्स किसी के साथ शेयर मत कीजिए. ओके और बाय चांस आपके या किसी और के साथ फ्रॉड होता है तो एविडेंस कलेक्ट कीजिए. तो जैसे मैं अभी इसी फ्रेंड का बताऊंगी, तो मैंने उसको बोला कि तुमने वो जो आपके पास कॉल आई थी तो वो अपने कॉन्टेक्ट में जाके उसका स्क्रीनशॉट भेजो है और डिटेल्स भेजो. अगर तुमने उसका वो वीडियो कॉल का कोई स्क्रीनशॉट लिया होगा तो वो भेजो. तो कभी भी ऐसे कुछ होता है तो डिलीट मत करो. कई लोग क्या करते हैं कि वो लोग मैसेज आता है, जैसे मेरे किसी और जानने वाले के पास वो हाउस ओनर वाला मैसेज आया तो उसने ओके कर दिया, उसका फोन बंद हो गया. वो बंद तो हो गया फोन उसका, इसका मतलब है कि वो सॉफ्टवेयर अपना काम कर रहा है अंदर और वो उसका मिरर जितना भी फोन का डेटा है हैकर के पास जा रहा है. उसने जब फोन ऑन बाद में करा, सिम हटाया, फोन ऑन करा तो उसने वो मैसेज डिलीट कर दिया डर के मारे. अब यू नो अब क्या करना, चिड़िया चुग गई खेत. अभी तो आई हैव टोल्ड यू शुड हैव नॉट डन एनीथिंग टू द मैसेज. उसका तुम्हें स्क्रीनशॉट लेना चाहिए कि कहां से मैसेज आया है, किस नंबर से आया है. तो ये छोटी छोटी चीजें इंपॉर्टेंट है. जब हम नेट बैंकिंग करते हैं तो उनका हर हर बैंकिंग साइट में वर्चुअल कीबोर्ड का होता है वो एक छोटा सा कीबोर्ड का इमेज होता है, आपको उसके ऊपर क्लिक करना पड़ता है. तो अ लॉट ऑफ पीपल वो इसलिए नहीं यूज करते, अरे वो तो बड़ा टाइम लगता है, आपको उधर अपना कर्सर पॉइंट करना पड़ेगा. जैसे आपका कोई पासवर्ड है तो आप पासवर्ड वर्चुअल कीबोर्ड से डाल सकते हैं और लोग अपना टाइप करते हैं. दिस इज वेरी स्केरी बिकॉज जब आप इंटरनेट पे हैं तो आपका टाइपिंग का इम्प्रिंट भी कोई ले रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है. और पब्लिक वाईफाई से कोई ट्रांजैक्शन मत कीजिए. रीचेक वेरीफाई एंड देन एक्ट. वो जमाने गए जब हम आंख बंद करके भरोसा करते थे लोगों पे. हम क्योंकि वो जमाने में हम ज्यादा स्ट्रेंजर्स से नए लोगों से नहीं जुड़ते थे. आजकल हम हर नए लोगों से जुड़ते हैं, हर तरह के लोगों से जुड़ते हैं. तो हमें अपनी सिक्योरिटी का खुद ध्यान रखना है. कभी कुछ हो जाए तो रिपोर्ट जरूर कीजिए. एक तो होती है सोशल रिपोर्टिंग. सोशल रिपोर्टिंग ये होती है कि अगर लेट्स से इफ समबडी इज बीइंग हैरेस्ड, समबडी इज बीइंग बुलेड, दिस इज स्पेशली फॉर योर स्टूडेंट्स, तो उसको काउंसलर के पास लेके जाया जाए, उसको लोकल किसी बॉडी के पास लेके जाया जाए कि उसका यू नो इमोशनल इश्यूज है, कोई हैरेस हुआ या कुछ है. एक दूसरी होती है प्लेटफॉर्म रिपोर्टिंग, जहां पे आइडेंटिटी थेफ्ट हो जाती है, इम्पर्सोनेशन हो जाता है कि आपका वो सोशल मीडिया अकाउंट किसी ने हैक कर लिया है और उसमें वो गलत गलत पोस्ट करे जा रहे हैं. तो आप उसके स्क्रीनशॉट लेके प्लेटफॉर्म को रिपोर्ट कर सकते हैं. फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब, ये सबका रिपोर्टिंग प्रोसेस बड़ा एफिशिएंट है, हम लोग ही नहीं उसको यूज करते हैं. अब जाके रिपोर्टिंग भी एक बार देखिए. एंड द लास्ट इज लीगल एंड फॉर्मल रिपोर्टिंग. साइबर क्राइम सेल्स हर डिस्ट्रिक्ट में है और अपना जो नेशनल साइबर क्राइम पोर्टल है www.cybercrime.gov.in, प्लीज इसकी फोटो ले लीजिए. ये जो आप गवर्नमेंट का पोर्टल है जिसका हेल्पलाइन है 1930, ये दिस इज अ वेरी वेरी एफिशिएंट पोर्टल ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. इसमें आप कंप्लेंट फाइल करेंगे, आपसे वो एविडेंस मांगेंगे, वो आप डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे, आपके पास एक आपका अपना कंप्लेंट नंबर आएगा और ये फुल प्रूफ है. जब आप दोबारा उसमें मतलब जाना चाहेंगे, ट्रैक करनी चाहेंगे अपनी कंप्लेंट, आपके पास OTP आएगा, तभी आप कर सकते हैं. और ये लोग थोड़ा सा टाइम लगाते हैं पर ये लोग एट द एंड ऑफ इट दिस इज अ वेरी वेरी हेल्पफुल पोर्टल. देन साइबर सेफ्टी सेल्स होते हैं डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में. चाइल्ड लाइन हेल्पलाइन है, ई बॉक्स पॉस्को ई बॉक्स है, वो सबको मालूम होगा. और आई एम फ्रॉम साइबर पीस, हमारी एक हेल्पलाइन है 9575006666. हम लोग भी इस टाइप की कंप्लेंट्स को लेते हैं और हम उनको गवर्नमेंट तक पहुंचाते हैं और हेल्प करते हैं. मैंने अपनी फ्रेंड की ये कंप्लेंट, उन्होंने मैंने उनको बोला सबसे पहले आप cybercrime.gov.in में डालो, उन्होंने उसमें डाली. तो मैंने उनको बोला कि आप इसमें भी कर दो, ये लोग आपको हेल्प करेंगे कि आपकी कंप्लेंट जल्दी प्रोसेस हो जाए. So please take a screenshot of this screen also. Now, information highway है, information age है, information highway में fast जाना है. हम जब highway पे गाड़ी चलाते हैं तो
तो हम सारे रूल्स फॉलो करते हैं, हम अपने सेफ्टी प्रिकॉशंस का ध्यान करते हैं कि नहीं। सिमिलरली अभी इस फास्ट पेस्ड लाइफ है, जो इंफॉर्मेशन एज है या कुछ भी आप इसको बोलो, साइबर एज है, इसमें हमें चलना है। ये बहुत फास्ट स्पीड से चलती है, इसमें हम पीछे नहीं रह सकते, नहीं तो अपनी अपनी जिंदगी की रेस में पीछे रह जाएंगे, बिकॉज सब कुछ टेक्नोलॉजी के थ्रू है। सो ट्रैवल सेफली एंड स्मार्टली ऑन दिस इंफॉर्मेशन सुपर हाईवे अलॉन्ग विद योर चिल्ड्रन, फॉलोइंग ऑल द रूल्स ऑफ अ नेटिजन, फॉलोइंग ऑल द प्रिकॉशंस दैट यू फॉलो इन योर रियल लाइफ।